कितना छोटा प्रेशर कुकर में सब मसाला दे रहा है। देखिए फ्राई हो रहा है। अभी मटन भी दे दिया सब मसाला। बहुत अच्छे लग रहे हैं ना दोस्तों। अभी मटन का साग हो रहा है। उधर पानी भी दे दिया। दोस्तों अगर अच्छे लगे तो लाइक एंड शेयर कर देना। वाह बढ़िया।